हेलो व्यूअर्स, आज हम लोग अनबॉक्सिंग करने वाले हैं स्टील बर्ड एंग्री बर्ड वर्जन हेलमेट। तो बिना देरी करते हुए चलिए अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं। ये हेलमेट हम लोगों ने मंगाया फ्लिपकार्ट से। इसका प्राइस है 1412 रुपीज़। चलिए बॉक्स को खोलते हैं, देखते हैं हम लोगों को अंदर में क्या क्या मिलता है। वीडियो ज़्यादा लंबी ना बने इसलिए हम लोगों ने थोड़ा वीडियो फास्ट कर लिया है। जैसा कि दिख रहा है कि बॉक्स के अंदर एक और बॉक्स है, चलिए उसको भी खोल लेते हैं। ये रहा बॉक्स के अंदर हम लोगों का हेलमेट। बॉक्स के अंदर और कुछ भी नहीं है, सिर्फ हेलमेट ही है। ये अच्छे से पैक करके भेजा है ताकि इसमें कोई स्क्रैच ना पड़े। दोस्तों, हेलमेट का क्वालिटी बहुत ही अच्छा है और स्ट्रॉन्ग भी है। इसमें बेसिक डिटेल्स दिया हुआ है। हेलमेट बहुत ही अच्छा है, स्ट्रॉन्ग भी है। इसका ग्राफिक जो है वो आसानी से नहीं उठ रहा है। इसका जो ग्लास है वो ब्लैक कलर का है। इस हेलमेट को मैं पहन कर बताता हूँ कि कैसा लगता है, और आप लोगों को भी इससे थोड़ा आइडिया मिल जाएगा कि पहनने के बाद ये कैसा लगता है। बहुत ही कंफर्टेबल है ये हेलमेट।